نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين سورہ حدید سے سورہ تحریم تک جو 10 مدنی سورتوں کا ایک گروپ ہے اور تعداد سور کے اعتبار سے قرآن حکیم میں مدنی سورتوں کا سب سے بڑا گلدستہ جو میں کل بتا چکا ہوں ان میں سے دو جوڑے چار سورتیں ہم پڑھ چکے ہیں سورہ حدید سورہ مجادلہ سورہ حشر سورہ ممتحنہ ان میں سے دو مسبحات ہیں اور دو بغیر کسی تسبیح کے ذکر کے شروع ہو جاتی ہیں اب بالکل وسط میں ان کے یہ دو سورتوں کا جو جوڑا آ رہا ہے یہ اس کا اہم ترین حصہ ہے اس کی اہمیت کی طرف اشارہ اس سے بھی ہو جاتا ہے بالکل وسط میں ہے چار سورتیں ادھر چار سورتیں ادھر دو درمیان میں یہ جوڑا ہے دونوں مسبحات میں سے دونوں کا آغاز تسبیح باری تعالیٰ کے ذکر سے ہے جبکہ باقی جوڑے جو ہیں وہ ایک ایک کا معاملہ ہم نے دیکھا پھر یہ کہ ایک میں ماضی کے سیغے میں سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض سورہ جمعہ جو اگلی ہے یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض گویا کمپلیمنٹری ہو گئے کہ دونوں نے مل کر زمان کا احاطہ کر لیا ماضی حال مستقبل اس لیے کہ عربی زبان میں فعل ماضی ماضی ہے پاسٹ ٹینس ہے اور فعل مضارے میں حال اور مستقبل دونوں جمع ہوتے تو گویا کہ تسبیح باری تعالیٰ جو ہو رہی ہے کائنات کا ذرہ جو کر رہا ہے تو وہ ایک تو یہ کہ کل کائنات اس میں مصروف ہے اور دوسرے یہ کہ پورا زمان جو بھی ہے زمان و مکان کا ہمارا تصور ہے اس کا احاطہ ہو جاتا ہے کہ ہمیشہ سے ہوتی آ رہی ہے ہر آن ہو رہی ہے یہ تسبیح اور ہمیشہ ہوتی رہے گی پھر یہ جوڑا جو ہے اصل میں بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو اہم ایشوز اس کا مرکزی مضمون بنتے ہیں سورہ صف کا مرکزی مضمون یہ کہ حضور کا مقصد بعثت کیا ہے کیوں بھیجا اللہ نے اور اس مقصد بعثت کی تکمیل کے لیے اہل ایمان کو للکارا گیا ہے کہ اس کے لیے تن من دھن لگاؤ جہاد کرو قتال کرو جانے دو قربانیاں دو یہ کرو گے تو سب کچھ ملے گا اور یہ نہیں کرو گے تو کچھ نہیں ملے گا زیرو آل اور نل یا پورا یا کچھ نہیں اور دوسری سورہ جمعہ میں اس عظیم مقصد کے لیے جو مردان کار فراہم کیے کیسے کیے محمد رسول اللہ نے آدمی کیسے جمع کیے کوئی بنی ہوئی امت تو پہلے سے تھی نہیں امت بنائی ہے ایک ایک تنکا لے کر جو ہے گھونسلہ بنایا کیسے بنایا وہ طاقت کیسے فراہم کی جہاد اور قتال تو سب کو نظر آتا ہے لیکن پہلے تو انسان چاہیے کہ جو اس کے لیے اپنی قربانیاں دینے کے لیے آمادہ ہوں یہ گویا کہ بنیادی اور اساسی طریقہ کار کیا ہے محمد رسول اللہ کا تکمیلی تو ہے جہاد قتال وہ تو سب کو نظر آ رہا ہے یہ سیرت النبی میں سب سے زیادہ نمایاں تو یہی جنگیں ہو گئی ہیں پھر اسی لیے جو سیرت کی کتابیں ہیں ان میں سب سے زیادہ زور انہیں پر ہے لیکن جنگوں کے لیے جو انسان فراہم ہوئے مردان کار تیار ہوئے وہ کس پروسیس سے ہوئے جو اکبر اللہ آبادی نے کہا کہ خدا کے کام دیکھو بعد کیا ہے اور کیا پہلے نظر آتا ہے مجھ کو بدر سے غار حرا پہلے وہ غار حرا کی میڈیٹیشنز تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ مصطفیٰ اندر حرا خلوت گزید قوم و آئین و حکومت آفرید وہاں سے لے کر نکلے ہیں اس کے بعد 12 سال میں جماعت تیار کی ہے تب جا کر قتال کا مرحلہ آیا تو اس اعتبار سے یہ جوڑا جو ہے سورہ صف اور سورہ جمعہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان دونوں اہم ترین ایشوز کو انہوں نے اپنے اندر کور کر لیا
سبحاللہ ما فی السماوات و ما فی الارض, تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. وہو العزیز الحکیم, وہ زبردست ہے حکمت والا. اس کے بعد وہ زجر کا انداز, ڈان ڈپٹ کا انداز, یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون, اہل ایمان تمہیں کیا ہو گیا ہے, کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں. دعوے ہیں اللہ پر ایمان کے, رسول پر ایمان کے, آخرت کے ایمان کے, تمہارا عمل دیکھے تو کچھ نظر نہیں آتا. دعوے ہیں عشق رسول کے اور رسول کے مشن سے تمہیں سروکار ہی نہیں, دلچسپی نہیں. رسول کس لیے بھیجے گئے, اس کے لیے کوئی قربانی بھی دینی ہے نہیں دینی ہے, یہ سوچ ہی کبھی نہیں آتی. لما تقولون ما لا تفعلون, کبر مقت عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, اللہ کے بیزاری کو اور غضب کو بڑھانے والی ہے یہ چیز کہ تم کہو جو کرتے نہیں. کریڈٹ نہیں ملے گا کوئی, یہ نعتیں پڑھ کر اونچی اونچی تم سمجھو گے اللہ کے ہاں کو کریڈٹ مل جائے گا, کوئی ثواب مل جائے گا, نہیں, یہ تو ڈیبٹ میں جائے گا تمہارے. اللہ کا غضب بھڑکتا, اللہ کی بیزاری, مقت جو ہے وہ غصے کی ایک آخری حد ہوتی ہے. غصہ ایک ہوتا ہے انسان کا, لیکن پھر آخری حد بیزاری ہو جاتی ہے کہ انسان بات کرنے کو جی نہیں چاہتا کسی سے. وہ بیزاری مقت, کبر مقت عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, اللہ کی بیزاری ہے بہت بڑی اس میں کہ تم کہو جو کرتے نہیں ہو. اچھا, اگر اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان کا اور ان سے محبت کا دعویٰ ہے ہی تو لو, ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص, اللہ کو تو محبت ہے اپنے ان بندوں سے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صفے باندھ کر گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے. ہمارا تو معیار یہ ہے, ہم سے محبت کرنی ہے تو اس معیار پر پورا اترنا ہوگا. کان کھول کے سن لو, ہماری محبت وہ پہاڑوں کی گفاؤں میں جا کے تپسیاں کرنے میں نہیں ہے, وہ نہیں ہے. ہماری محبوبیت کا مقام جو ہے وہ تو یہ ہے, میدان جنگ ہے, آخری منزل جہاد کی, نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر انسان تیار رہے دینے کے لیے, اس لیے کہ دے تو پہلے ہی چکا ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, اب تو کال کی دیر ہونی چاہیے. جیسے پکار آئے واپس نہیں پھیرا کوئی فرمان جنو کا, اور تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی. خیریت جان, راحت تن, صحت داما, سب بھول گئی مصلحت اہل حوث کی, یہ طرز عمل ہونا چاہیے. اس کے بعد چار آیات میں یہود کا تذکرہ ہے, اور یہ نشان عبرت ہے. دیکھو اگر تم نے بھی قتال اور جہاد کی راہ سے اسی طریقے سے اعراض کیا تو پھر تم بھی وہی کھڑے ہوگے جہاں آج وہ پڑے ہوئے ہیں. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ, وہی حشر تمہارا ہوگا. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي, یاد کرو جبکہ موسیٰ نے کہا تھا اپنی قوم سے, میری قوم کے لوگوں کیوں مجھے تکلیف پہنچاتے ہو. اب یہ ایک تکلیف ہم سورہ مائدہ میں دیکھ چکے ہیں جب قوم نے قتال سے انکار کیا تھا, اور یہاں قتال سے متعلق آئے تھے تو گویا کہ ادھر ہی اشارہ ہے. باقی ذاتی جو تکلیف انہوں نے دی سورہ احزاب میں تذکرہ ہے, وہ ایک وہ بھی اپنی جگہ پر ہے. وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ, تم جان چکے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف, تم نے 9 معجزے دیکھے ہیں میرے. فلما زاغوا, جب وہ ٹیڑھے ہو گئے, عذاب اللہ قلوبہم, یہاں وہ جواب ہے بہت سے حضرات کا جو سوالات کرتے تھے کہ اللہ ہی اگر دلوں کو ٹیڑھا کر دے, اللہ ہی مہر لگا دے تو پھر جرم کیا ہے. یہاں اولاً اللہ نہیں ٹیڑھا کرتا, جب آدمی ٹیڑھا ہو جاتا ہے اللہ اس کے دل کو بھی ٹیڑھا کر دے, جاؤ دفع ہو جاؤ, جدھر جانا جاؤ. فلم ازاغو ازاغ اللہ قلوب, جب وہ ٹیڑھے ہو گئے, کج ہو گئے, اللہ نے ان کے دلوں کو بھی کج کر دیا. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اللہ ایسے فاسقوں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا, یہ اس کی سنت نہیں ہے. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ, دوسرا دور آیا تاریخ بنی اسرائیل کا, یاد کرو جبکہ کہا تھا مریم کے بیٹے عیسیٰ نے, اے بنی اسرائیل, انی رسول اللہ الیکم, میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری جانب. مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ, تصدیق کرتے ہوئے آیا ہوں اس کی کہ جو میرے سامنے موجود ہے تورات میں سے. وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ, اور ایک رسول کی بشارت دیتے ہوئے آیا ہوں, یاتی من بعدی, جو میرے بعد آئیں گے, اسمہ احمد, جن کا نام نامی ہے احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور کا آسمانی نام احمد ہے, زمینی نام جو رکھا گیا وہ محمد ہے. فلما جاؤ بالبینات قالوا هذا سحر مبین, جب وہ آئے ان کے پاس واضح اور واضح ترین معجزات لے کر, انہوں نے کہا یہ تو کھلی راہ جادو ہے, یہ ان کے جرم کی دوسری قسط ہو گئی. اب تیسری قسط ہے, ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى الى الاسلام, اب محمد نے بلا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی طرف, ان سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ گئے,
जबकि उन्हें पुकारा जा रहा है इस्लाम के लिए, इस्लाम की तरफ। वल्लाहु ला यहदिल कौम ज़ालिमीन, अल्लाह ऐसे जालिमों को हिदायत नहीं देता। हुजूर पर तरह तरह के एतराजात जड़ रहे हैं, तरह तरह की बातें कह रहे हैं, हमसे तो अल्लाह ने यह ले लिया था, हम नहीं मानेंगे किसी रसूल को जब तक कि वो ऐसी कुर्बानी पेश न करें कि जो जिसे आग आसमान से उतर कर खा जाए। हम सब पढ़ चुके हैं चीजें। अब इसके बाद जो आयत आई है, ये आयत आ चुकी है सूरह तौबा में भी और बहुत अहम है। हुजूर के मकसद बेसत के साथ दो जगह जोड़कर कुरान में ये आयत आई है, सूरह तौबा में भी और सूरह सफ़ में भी। युरीदून अन युथफिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिहिम। युरीदून का फाइल है यही यहूदी जिनके तीन दौर आ गए, मूसा के साथ क्या किया, ईसा के साथ क्या किया और अब मोहम्मद के साथ क्या कर रहे हैं, अला नबीना वलैहिस्सलाम। अब फरमाया इनके अज़ाइम क्या है, ये चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को अपने मुंह की फूंकों से बुझा दें। साजिश उस वक्त भी कर रहे थे और आज भी कर रहे हैं। सबसे बड़ी साजिश ज़ायनिज्म, और जो अब वेस्ट को अपने कंट्रोल में लेकर और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के जरिए से इस्लाम का खात्मा चाहता है, वही एक चैलेंज है मैदान में, और तो कोई राय नहीं। युरीदून अन युथफिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिहिम, वो चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को मुंह की फूंकों से बुझा दे। वल्लाहु यतिम्मु नूरिहि वलव करिहल काफिरून, अल्लाह अपने नूर का इतमाम फरमा कर रहेगा चाहे ये काफिरों को कितना ही नागवार हो। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा वदीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिही। वो तो वो है, अल्लाह तो वो है जिसने भेजा है अपने रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल हुदा अल हुदा देकर, व दीन अल हक और दीन हक देकर। अब यहां नोट कर लीजिए, सूरह हदीद में तीन चीजें आई थी, लकद अरसलना रसूलना बिल बय्यनात मौजज़े, व अनज़लना माहुल किताब अवल मीज़ान। ये तीन चीजें हुजूर की बेसत में आकर रिड्यूस होकर दो रह गई हैं, इसलिए कि हुजूर का मौजज़ा भी कुरान और किताब भी कुरान। अल हुदा यही मौजज़ा है, बय्यना भी यही, किताब भी यही, और वो जो मीजान है कि हकूक और फराइज का जो तवाजुन पैदा हो जाए माशरे में, वो अब मुकम्मल होकर यौम अकमल तो लकुम दीनकुम वतमम तो अलैकुम नेमती व रज़ी तो लकुम इस्लाम दीना व दीनुल हक की शक्ल में मुकम्मल हो चुका है। गोया कि अब वहां फरमाया था ले यकूम अन्नास बिल क़िस्त, ताकि लोग अदल पर कायम हो, यहां फरमाया ले युज़हिरहु अला दीनि कुल्लिही, ताकि इस मुकम्मल निजाम में अदल व किस्त को, इस्लाम को, दीन हक को पूरे के पूरे निजाम जिंदगी पर गालिब कर दे। वलौ करिहल मुशरिकून, अब ये आपने समझ लिया तो अब पुकार है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम। ए ईमान के दावेदारों, ईमान का ऐलान करने वालों, क्या हम तुम्हें बताएं वो तिजारत वो कारोबार जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से छुटकारा दिला दे। तुमिनून बिल्लाह व रसूलिही व तुजाहिदून फी सबीलिल्लाह बिअम्वालिकुम व अन्फुसिकुम। ईमान पुख्ता रखो अल्लाह पर, उसके रसूल पर, और जिहाद करो अल्लाह की राह में, खपा दो उसमें अपनी जानें भी अपने माल भी। बिल्कुल वही बात आ गई जो सूरह अल हुजरात की आयत नंबर 15 में आई थी। मोमिन की डेफिनेशन ये है, इन्नमल मोमिनून अल्लज़ीन आमनू बिल्लाह व रसूलिही सुम्म लम यर्ताबू व जाहदू बिअम्वालिहिम व अन्फुसिहिम फी सबीलिल्लाह। इस डेफिनेशन पर जो पूरा नहीं उतरता वो मोमिन ही नहीं है। अब फरमाया ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, यही तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम समझो। क्या बेहतर है, यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, तुम्हारे गुनाह बख्श देगा, युदख़ीकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिल अन्हार, तुम्हें जन्नात में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, व मसाकिन तय्यिबतन फी जन्नात आदन, ऐसे पाकीजा रेजिडेंशियल गार्डन्स के अंदर आबाद करेगा जो बहुत ही उमदा होंगे। ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, ये बहुत बड़ी कामयाबी है, और इससे भी आगे बोनस एक और भी, तुम्हारी ये जिद्दोजहद एक हद तक शराइत को पूरा कर देगी तो वह उखरा तुहिब्बूनहा, एक और भी तुम्हें इनाम मिलेगा जो तुम्हें बहुत पसंद है, नस्रुम मिनल्लाह व फतहुन करीब, अल्लाह की मदद आएगी और फतह अब करीब है। इसलिए कि यह सन 6 में नाजिल हो रही है सूरत, जबकि वाकईतन हुजूर और आपकी जमात जो है क्वालिफाई कर चुके थे और उन मराहिल से गुजर चुके थे। ग़ज़वा अहज़ाब के बाद हुजूर ने फरमा दिया था कि अब यह आखिरी बार थी कि कुरैश हम पर चढ़कर आए हैं, लन तगज़ूकुम कुरैश बाद आमिकुम हाज़ा वलाकिन्नकुम तगज़ूनहुम, अब इनिशिएटिव हमारी तरफ से होगा। चुनाचे आपने सफर किया उमरे के लिए और सुलह हुदैबिया हो गई, और इससे भी ऊंचा मुकाम, अगर तुम ये करते हो तो तुम अल्लाह के मददगार करार पाओगे। अब इससे ऊंचा कोई मकाम हो सकता, ये तो महबूबियत से भी ऊंचा हो गया,
मददगार, या अय्युहल्लज़ीन आमनू कूनू अंसार अल्लाह, अहले ईमान अल्लाह के मददगार बनो। कमा काला ईसा इब्न मरियम अल हवारियीन, जैसे तारीख में एक मरतबा पहले भी कहा था ईसा इब्न मरियम ने हवारियीन से, मन अंसारी अल्लाह, कौन है मेरा मददगार अल्लाह की राह में। काल अल हवारियून नहनु अंसारुल्लाह, हवारियीन ने कहा कि हम हैं अल्लाह के मददगार। फआमन ताइफतुन मिन बनी इसराइल व कफरत ताइफा, तो बनी इसराइल में से एक गिरोह ईमान लाया, एक गिरोह जो कुफ्र पर अड़ा रहा, एक हिजबुल्लाह बन गई, एक हिजबुल शैतान बन गई। फैयदना लजीन आमनु अला अदुविहिम फासबहू ज़ाहिरीन, तो जो लोग ईमान लाए थे हमने उनकी मदद की काफिरों के मुकाबले में, और फिर वही जो है जाहिर हुए और वही गालिब हुए। यह है सूरह सफ मरकजी आयत, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिलहुदा वदीनिल हक़ लियुज़हिरहू अलद्दीन कुल्ली, उसके लिए जिहाद का तकाजा मतालबा अहले ईमान से, करते हो तो मगफरत भी है, जन्नत आदन के अंदर बड़े अच्छे घराने भी मिलेंगे, एक हद तक पहुंच जाओगे, तुम्हारी अगर सही जो है मशहूर हो गई तो अल्लाह की मदद और नुसरत भी आएगी, फतह भी होगी, इससे ऊंचा मकाम और क्या चाहते हो कि अल्लाह के मददगार करार पा जाओगे। नहीं करते हो तो वापस चलिए, अजाब अलीम से छुटकारा पाने का ख्याल भी तुम्हारा अपना ख्याल है, मोहूम ख्याल है, नहीं हो सकता। और अगर ये नहीं करते हो तो गोया कि तुम यहूद के नक्शे कदम पर चल रहे हो, और अगर ये तुम नहीं करते हो तो गोया कि कौल और अमल के तजाद में मुबतला हो कि जो अल्लाह के गजब को भड़काने वाली शय है। और वैसे तुम जबान से तस्बीह और तकदीस करो तो हमारी कायनात का जर्रा जर्रा कर ही रहा है, हमारी तुम्हारी किसी तकदीस की जरूरत नहीं है। यह है इस डायरेक्शन में जाकर वापस आकर इस सूरह सफ के मज़ामीन का तज़किरा। अब सूरतुल जुमा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़िल मलिकिल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम, तस्बीह करती है और करती रहेगी हर वो शय जो आसमानों में है और हर वो शय जो जमीन में है, उस अल्लाह की जो अल मलिक है, बादशाह है, जिसकी बादशाहत के क़याम के लिए यह जिद्दोजहद है जिहाद उल क़िताल, क्योंकि उसकी बादशाहत के खिलाफ बगावत हो गई है। ज़हर अल फसाद फिल बर्र वल बहर, बादशाह हकीकी तो वो है, हमारा तुम्हारा खुदा बादशाह, लेकिन वो खुदा बादशाह कहाँ है, वो तो मस्जिदों के अंदर बंद है। उसे लिबरेट करो, उसे आजाद करो और उसे तख्त हुकूमत पर दोबारा बिठाओ। अल मलिक अल कुद्दूस अल अज़ीज़ अल हकीम, अब यहां पहली आयत में वहां था हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक़, ये मरकजी आयत थी। हुवल्लज़ी बासफिल उम्मीयीन रसूलम मिन्हुम, वही है जिसने उठाया उम्मीयीन में से, अनपढ़ लोगों में से, जिनके पास ना किताब थी ना कोई शरीयत थी, उनमें उठा दिया एक रसूल उन्हीं में से। वो क्या करता है, यतलू अलैहिम आयातिही, उन्हें उसकी आयात पढ़कर सुनाता है, वयुज़क्कीहिम, और उन्हें पाक करता है, वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, और उन्हें तालीम देता है किताब और हिक्मत की। व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, हालांकि यकीनन इससे पहले तो वो बिल्कुल एक गुमराही में मुबतला थे, उनके पास ना कोई किताब थी। तो हुज़ूर के बारे में फरमाया मा कुन्ता तदरीम अल किताब वल ईमान, आपको कुछ पता नहीं था किताब क्या होती है, ईमान क्या होता है, तो बाकी लोगों का और यह कि दिगराचे रसद वाली बात है, वो कुछ भी नहीं जानते थे। यह है बेसिक मिनहाज मोहम्मद का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो चार मरतबा आया है कुरान में, दो मरतबा सूरह बकरा में, एक मरतबा सूरह आले इमरान में, एक मरतबा यहां आ रहा है। अब देखिए ये क्या है, तरतीब समझ लीजिए। कुरान पढ़कर सुनाया, और किनको सुनाया, जिनकी जबान अरबी थी, उन्हें इस तरह बयान करने की जरूरत नहीं होती थी, कुरान तो उनके दिल पर जाकर लगता था। सूरह नजम सुनी है और सबके सब सजदे में गिर गए, इसलिए कि वो तो उसकी फौरी तासीर होती थी। नतीजा क्या है, जो सलीमुल फितरत लोग हैं वो खिंच आएंगे कुरान की तरफ। जैसे वो पहले कहीं हमने पांचवीं जमात में दाखिल होते ही तजर्बा जो किया था, साइंस की क्लास पहली जो हुई थी प्रैक्टिकल की, लोह चून और लकड़ी का बुरादा है, मिक्सचर है, उसे अलहदा अलहदा करो, कैसे करोगे, आयरन फाइलिंग से और लकड़ी का बुरादा है, मैग्नेट ले लो, उस मैग्नेट को फिराओगे, वो लोह चून जो है वो आयरन फाइलिंग उसके साथ चिपट जाएंगी, और बुरादा नहीं चिपटेगा, वो रह जाएगा, अलग अलग हो गया। कुरान को फिराओ, ये मैग्नेट है फितरत इंसानी के लिए, खींच लेता है। जिनकी रूह जरा भी जिंदा है, लमन काना लहू कलमन अव्वल कसम हुआ शहीद, जो सूरह काफ में हमने पढ़ा, वो खींच आएगा, बाकी फोक रह गया। अब ये जो आ गए हैं, इनको अब तरबियत दो, इनका तस्किया करो। तस्किया कैसे होगा, जैसे जैसे ईमान अंदर जाता जाएगा, अंदर मुनव्वर हो जाएगा उनका बातिन,
और ये जो भी जलालतें हैं, गुमराहियां हैं और शेड्स हैं डार्कनेसेस के, ये खुद ब खुद दूर हो जाएंगे। गलत ख्यालात, गलत नजरियात, हिस्से तो गजा मिल रही थी ना, गलत आदात, गलत आमाल को। दो ही चीजें इंसान में है, उसका फिक्र और उसका अमल। फिक्र के मुताबिक अमल होता, फिक्र गलत थी अमल गलत था, फिक्र सही हो गई अमल सही हो जाएगा, और ये पतझड़ के पत्तों की तरह झड़ जाएंगे। अब इन्हें किताब और हिकमत की मजीद तालीम देकर पुख्ता कर दो। ये हैं वो लोग जो अब जिहाद करेंगे, किताल करेंगे। तो गोया के पहला मरहला क्या है? प्रोक्योरमेंट ऑफ मैन पावर, ह्यूमन पोटेंशियल, मर्दान कार की फराहमी, वो कुरान के जरिए होगी। कुरान से खींचो, कुरान ही से तस्किया करो, इसलिए कि लकद जात को मुआवजा तुम रबिकुम व शिफाउ लिमाफी सुदूर, यही मुआवजा भी है और सीनों के अंदर जो रोग है उनका इलाज भी है। तो ये पूरा अमल अब कुरान के गिर्द घूम रहा है। फिर उनको जमा करो। जमा कैसे करो? वो सूरह सफ में आ गया, मन अंसारी अल्लाह, अब कौन है मेरा मददगार? अल्लाह की राह में आए और मेरे साथ ज्वाइन हैंड्स करे, मुझसे बैठ करे, मेरा साथी हो जाए। फिर जिहाद और क़िताल। वह आखरी नमिन हूं, और ये मोहम्मद को जो हमने भेजा है सिर्फ इन उम्मीदीन के लिए नहीं भेजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औरों के लिए भी भेजा है जो इन्हीं में से हैं, लम्मा यलहकू बिहिम, अभी इनमें शामिल नहीं हुए। यानी हुजूर की बेसत जो है सिर्फ अहले अरब के लिए नहीं है, तो पूरी दुनिया के लिए है। एक एक करके कौमें आएंगी और शामिल होती जाएंगी। सबसे पहली कौम फारसी कौम आई, आखरीन, इसीलिए हुजूर ने सलमान फारसी की तरफ रजी अल्लाह तआला अन्हु इशारा किया। जब पूछा गया हुजूर ये आखरीन से क्या मुराद है, आपने फरमाया इसकी कौम। शामी आ गए, मिस्री आ गए, उधर से बर्बर आ गए, इधर से फिर और जो भी तुर्क आ गए, आते चले गए, हिंदी आ गए, सिंधी आ गए, ये आखरीन है। लम्मा यलहकू बिहिम वहुवा अज़ीज़ुल हकीम, वो जबरदस्त है हिकमत वाला। ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युती है मैं यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम, ये अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है, जिसको चाहता है वो देता है, और अल्लाह बड़े फजल का मालिक है। मसलुल्लज़ीना हुम्मिलु तौरात थुम्मा लम यहमिलूहा, जैसे मुसलमानों आज तुम्हें यह कुरान का हथियार दिया जा रहा है, मौजज़ा दिया जा रहा है, ये इसी तरह इससे पहले तुमसे पहले तौरात के हाबिल बनाई गई थी एक कौम। नसलुल्लज़ीना हुम्मिलु तौरात थुम्मा लम यहमिलूहा, जो हाबिल तौरात बनाए गए फिर उसको उसकी जिम्मेदारियों को उन्होंने अदा न किया। का मसलिल हिमार यहमिलु असफारा, उनकी मिसाल उन गधों की सी है जिन पर किताबों का बोझ लदा हुआ। चार पाए बरू किताबें चंद, मकालमात फलातून के ढेर के ढेर लगा के जो है, या तफसीर राजी की 30 जिल्दे गधे की पीठ पर रख दे, उसे क्या हासिल। तो वो कौम जो हामिल किताब इलाही उस गधे के मानिंद हो जाती है। कुरान मजीद कोई नहीं, नदन मीन्स इट्स वर्ड्स, बात साफ करता है। अपनी जगह पर समझ, याद अल कुरान लाता तवसदुल कुरान, है कुरान वालों कुरान को तकिया ना बना लेना, सहारा ना बना लेना अपने लिए कि हम कुरान वाले। इस कुरान के हामिल होने की जिम्मेदारियां हैं। बतलू हो हक्का तिलावत ही फी आना इल्ले व नहार, वफशू हो व तगन्नो हो व तदब्बरू फी लअल्लकुम तुफ्लिहून, यह हक अदा करो कुरान का। बेसा मसल कौमिल नज़ीर कज़्ज़बू बे आयातिल्लाह, बुरी है मिसाल उस कौम की जिसने कि अल्लाह की आयात को झुठलाया। वल्लाहु ला यहदिल कौमल ज़ालिमीन, अल्लाह ऐसे ज़ालिमों को जबरदस्ती हिदायत नहीं देता। अब यहां झुटलाना, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, झुटलाने से मुराद जबान से उन्होंने कभी नहीं कहा कि तौरात अल्लाह का कलाम नहीं है, ये है अमली तकजीब, तकजीब बिल अमल। एक है तकजीब बिल लिसान, जबान से कहना कि ये गलत है, ये नहीं है, अल्लाह का कलाम नहीं है, एक है तकजीब अमल से। अच्छा, ये तकजीब क्यों करती है कौम? इसका भी यहां पर तशखीस कर दी कि ऐ मुसलमानों तुम पर भी सब कुछ आना है जो पहलों पर आया था। एक गर्रा हो जाता है, हम तो फला के दामन से वाबस्ता हैं, इब्राहिम की औलाद हैं, नहनु अबनाउल्लाह वाहिब बाहू, हम तो हुजूर के उम्मत मरहूमा में से हैं, मोहम्मद के उम्मती हैं, कुछ भी हैं, जानी हो, शराबी हो, बदमाश हो, चोर हो, डाकू हो, लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में है, लिहाजा हमारा तो जो हक है जन्नत जो है वो तो बिल्कुल रिजर्व होना चाहिए। यह मुगालता होता है। हादू, अब ये भी पिछलों में गुफ्त आयत दर हदीसे दीगरा, खुश तरह बाशर के सिर दिल बरा, गुफ्त आयत दर हदीसे दीगरा, यहूद के तस्करे में हमें आईना दिखाया जा रहा है। कह दीजिए ऐ वो लोगों जो यहूदी हो गए हो, अगर तुम्हें ये गुमान है, इंजाम तुम अन्ना को मौलिया कि तुम अल्लाह के बड़े चहेते हो, लाडले हो, दोस्त हो, इन दोनों नास लोगों को छोड़कर, फतमन नबुल मौका इनको तुम सादिकीन,
ऐसे ही सच्चे अल्लाह के दोस्तों तुम्हें मौत की तमन्ना करनी चाहिए। दोस्त से मुलाकात की जल्दी होती है या उससे दूर रहने को आदमी पसंद करता है। वला यतमन्नाउनहु अबदन बिमा कद्दमत अयदी, सूरह बकरा में दो दफा मजमून आ चुका है ये, हरगिज हरगिज कभी भी तमन्ना नहीं करेंगे मौत की। ये तो चाहते हैं कि 1000 बरस जिंदगी हो जाए। यवद्दु अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फ़ सना वला यतमन्नाउनहु अबदन बिमा कद्दमत अयदीहिम वल्लाहु अलीमुन बिज़्ज़ालिमीन, अल्लाह इन ज़ालिमों से खूब वाकिफ है। قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم, اے نبی کہہ دیجئے ان سے وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو کتنا ہی بھاگو وہ آ کر تم سے ملاقات فرما لے گی۔ فانه ملاقيكم, وہ آ جائے گی ملاقات کے لیے۔ ثم تردون الى عالم الغیب والشهاده, پھر تمہیں لوٹا دیا جائے گا اس ہستی کی طرف جو کھلے اور چھپے حاضر اور غائب سب کی جاننے والی ہے۔ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, پھر وہ تمہیں بتا دے گا جو کچھ کہ تم کر کے آئے۔ اب دوسرا رکوع مختصر ہے 3 آیات کا, اس میں جمعہ کا حکم ہے اہمیت کے ساتھ, اس لیے کہ یہ جو قرآن کی تعلیم کا کام حضور نے کیا, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, جس سے ابتداءً آپ نے ایک جماعت تیار کی, پھر اسی عمل کو اسلامی نظام قائم ہونے کے بعد نماز جمعہ کی شکل میں دوام دے دیا گیا کہ یہ اسلامی جماعت جو ہے حزب اللہ انقلابی پارٹی, اس کا ہفتے وار اجتماع ہو, لوگ نہا دھو کر آئیں, کپڑے بدل کر آئیں اچھے ماحول میں, کوئی نائب رسول ممبر رسول پر کھڑے ہو کر وہی کام کرے, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, تعلیم بالغان کا اس سے بڑا نظام دنیا میں اس کی نظیر پیش نہیں کی جا سکتی۔ کروڑوں انسان آج بھی جاتے ہیں نہا دھو کر کپڑے بدل کر تر و تازہ ہو کر, اگرچہ وہاں روح وہ نہیں رہی, وہ تو ایک ریچول بن گیا ہے, رسم بن گئی ہے, لیکن پھر بھی کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت عظیم تھی, یہ عمارت قائم کی تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع, اہل ایمان جب تمہیں پکارا جائے نماز کے لیے جمعے کے دن, یعنی جمعے کی نماز کے لیے, فاسعوا الی ذکر اللہ, تو لپکو اللہ کی یاد کی طرف, وزرون بے اور کاروبار چھوڑ دو, ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھو۔ فاذا قضیت الصلاه, اور جب نماز ادا ہو چکے, فانتشروا فی الارض, تو زمین میں منتشر ہو جاؤ, وابتغوا من فضل اللہ, اللہ کا فضل تلاش کرو, یہ پورے دن کی پابندی جو یہود پر تھی سبت کی وہ ختم کر دی گئی, جتنا عرصہ نماز کا ہے اذان سے لے کر نماز کے ادا ہونے تک کاروبار دنیاوی مطلقا حرام ہے, اس کے بعد تو خاص طور پہ ترغیب ہے جاؤ اور کام کرو۔ پہلے کے لیے البتہ یہ ہے کہ حدیث میں جو ترغیب آتی ہے وہ اس بات کی ہے کہ جلد سے جلد جا کر مسجد میں کوئی نوافل ادا کرو, کچھ اور کرو, لو لگاؤ اللہ کے ساتھ, اگرچہ وہ فرض نہیں ہے, لیکن جتنا جلدی, تبکیر کہتے ہیں اس کو, جتنا جلدی پہنچے انسان اور اس کے لیے نہانے دھونے, اپنے اعصاب کو تر و تازہ کرنے میں اس کی تیاری ذہنی اور نفسیاتی جو ہے جمعے کی ہو, تو واقعہ یہ کہ جمعے کے نصف اول کی اگر تعطیل ہو تو وہ بہت مناسب بات ہے قرآن مجید کے اس فلسفے کے مطابق۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, جب جماعت نماز ادا ہو جائے تو پھر زمین میں منتشر ہو جاؤ اور فضل کر اللہ کا تلاش کرو اور اللہ کو یاد کرتے رہو کثرت کے ساتھ تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اب یہاں بھی وہ ایک ڈانٹ ڈپٹ کا پہلو نکل آیا, وہ میں نے کہا تھا ان تمام صورتوں میں ہے۔ وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا, کہیں ایک موقع پر قحط پڑا ہوا تھا اور اجناس کی بہت کمی تھی, اور یہ کہ اچانک جب جمعے کے لیے حضور خطبہ دے رہے تھے تو گھنٹیوں کی آواز آئی کہ کوئی قافلہ آ گیا باہر سے وہ لے کر گندم وغیرہ, تو اب سب لوگوں کو اندیشہ ہوا کہ اگر ہم پیچھے رہ گئے تو ہم رہ جائیں گے, لوگ جلدی جائیں گے وہ لے لیں گے, تو تقریباً سب لوگ جو ہیں حضور کو کھڑا چھوڑ کر چلے گئے, کچھ لوگ رہ گئے صرف, تو اس پر سرزنش ہوئی ہے۔ البتہ اس میں ایک بات جو ہے سمجھ میں آتی ہے کہ خیال یہ ہے کہ اس وقت جمعے کا خطبہ بھی نماز کے بعد ہوتا تھا, جیسے عیدین کا خطبہ نماز کے بعد ہوتا ہے, تو لوگوں نے یہ سمجھا کہ نماز تو ہو چکی, اب تو یہ ایک اضافی سا وعظ ہے جو ہو رہا ہے, لہذا چلے گئے۔ لیکن یہ کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اصل میں نماز جمعہ کو جمعہ بنانے والی شے ہی خطبہ ہے, ورنہ تو ظہر کی نماز میں 4 رکعتیں ہیں, یہ 2 رکعتیں جو ہے کم کر کے 2 فرض رکھے گئے اور 2 خطبے اس کی جگہ پر رکھے گئے, اصل میں یہ خطبہ ہے جو مقصود ہے تاکہ تذکیر ہو, تعلیم ہو, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ کا جو عمل ہے, عمل نبوی ہے, اس کو دوام حاصل ہو اس جمعے کے خطبے کے ذریعے سے۔ مقصود یہ ہے قل ما عند اللہ خیر من اللہ و من التجارہ, کہہ دیجئے جو کچھ اللہ کے پاس ہے, جو اجر و ثواب
वो इस तिजारत से भी और कोई खेल तमाशा हो तो उससे भी बहुत बेहतर है। वल्लाह खैरुर राज़िकीन, अल्लाह बेहतरीन रिज़्क देने वाला है। तीसरी सूरत, और ये जोड़ा है अब इस एतबार से कि मनफी पहलू ईमान का, ईमान की मुतज़ाद दो चीज़ें होंगी, कुफ्र खुल्लम खुल्ला कुफ्र और निफाक छुपा हुआ कुफ्र। तो ये चूंकि सूरतें वो हैं जो मुसलमानों से बहस कर रही हैं, इसमें वो कुफ्र जो है खुल्लम खुल्ला कानूनी कुफ्र उससे बहस नहीं है, बल्कि छुपा हुआ कुफ्र जो है अंदर का, यानी मुनाफिकत, उसके मौजू पर, जैसा कि मैंने आपको बताया था 11 आयतों पर मुश्तमिल ये सूरत जो है जामे तरीन है। तवील तरीन बहसें सूरह तौबा की, सूरह निसा की और सूरह अहजाब की, ये सब की सब जो है सूरह, ये सब की सब जमा कर लीजिए और ये 11 आयतें। इसको एक बीमारी करार दिया गया, मुनाफिकत एक बीमारी है। बीमारी की स्टेजेस होती है और बेहतरीन उसकी तशबीह जो है वो एक जमाने में था, अब तो मामला जरा टीबी का मामला इलाज आसान हो गया है। पहले ये था फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, थर्ड स्टेज। थर्ड स्टेज पर टीबी पहुंच गई तो ला इलाज, पहले स्टेज में, सेकंड स्टेज में उसके इलाज की तवक्को होती थी। तो ये बीमारी है और ये समझ लीजिए कि अक्सर और बेशतर लोगों का ख्याल यह कि शायद मुनाफिक जो है जानबूझकर मुनाफिक होते थे, नहीं, जानबूझकर अपने कुफ्र पर गवाही देते हुए इस्लाम का सिर्फ धोखे देने के लिए लिबादा ओढ़ना यह बहुत कम हुआ है। साजिश हुई थी, लोगों ने कहा था सुबह ईमान लाओ शाम को मुर्तद हो जाओ, तो चंद घंटे जो रहे वो मुनाफिक की हैसियत से रहे, लेकिन ये शास मामला थे। कोई जासूस हो मुसलमान होकर आ जाए हमारे यहां और वो जानता है कि मैं तो मुसलमान नहीं हुआ एक मिनट के लिए भी कभी, मैं तो खतरा भी करा के आया है और नमाज भी सीख कर आया है, सब कुछ है, दाढ़ी रख कर आया है, मस्जिद के अंदर इमामत कर, उसे मालूम है कि मैं काफिर हूं। तो वो निफाक और है। एक निफाक वो है कि कोई शख्स है जो कि दावत हक से अपने आप को अट्रैक्टेड फील करता कि हां बात ठीक है और वो उसको कबूल कर लेता है, लेकिन जब दावत हक के तकाजे आते हैं, मतालबे आते हैं, अब घबराता है, उसकी वो कुव्वत इरादी मजबूत नहीं है कि हर चबादाबाद अब जो भी हो कर गुजरो, नहीं। अब जान भी अजीज है, माल भी अजीज है, जिसको हो दीन और दिल अजीज उसकी गली में जाए क्यों, तू छुपा छुपा के दरक हिस्से, तेरा आईना है वो आईना के शिकस्त हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में, लेकिन सब इस कैफियत के नहीं होते। अब ये लोग जो है शुरू में तो क्या होता है कि जो भी मुतालबा आया उसमें हुजूर ये हमारी मजबूरी है, ये है वो है, और कोई खता भी हो गई तो मान लिया हमसे खता हो गई, गलती हो गई, आप हमारे लिए इस्तिग़फ़ार करें, आप भी माफ़ कर दें। यहां तक तो हम इसे कहेंगे ज़ौफ़ ईमान, ये मुनाफ़क़त नहीं है। अगली स्टेज आ गई तो कहते हैं झूठे बहाने बनाने शुरू किए, जहां झूठ का यहां पे लग गया, ये अब स्टेज फर्स्ट स्टेज आ गई है टीवी की मुनाफ़क़त। कुछ अरसे के बाद महसूस करते हैं कि बार बार हमने बहाने पेश किए, अब तो हमारी बात सुनकर लोग मुस्कुरा भी देते हैं, तो कसमें खाने, खुद गवाह है, खुदा की कसम है, आप लोगों को तो यकीन नहीं आता, वाकया ये है, मैं तो जाना चाहता हूं जिहाद के लिए लेकिन क्या करूं, ये मसाइल है, कसम खानी शुरू की, तो ये अब दूसरी स्टेज हो गई। और तीसरी स्टेज ये होती है कि फिर उनके ऊपर शदीद एक रद्द अमल होता है कि इन मुखलिस मुसलमानों ने हमारे लिए तबाही की हुई है, ये लोग बेवकूफ और ये पागल और दीवाने जो है, ये तो मालूम होता है कि पुकार आई और चल पड़े तो हम नुमाया हो जाते हैं जो पीछे रह जाते, अगर ये भी ना जाते तो हम बराबर रहते। और फिर यह कि नबी से खास तौर पर कि इन्होंने ये हमारे लिए मुसीबत खड़ी कर दी है, आकर आराम से यहां रह रहे थे और इन्होंने ये तसादुम शुरू कर दिया, कुरैश के साथ जंगें शुरू कर दी, फलां के साथ जंगें शुरू कर दी, हमारे लिए हर रोज जो है एक नई मुसीबत, नया इम्तहान। जब ये अदावत अहले ईमान की और नबी की आती है तो ये वो थर्ड स्टेज है जो ला इलाज है, ये है निफाक की असल हकीकत। आगाज कहां से हुआ, वो जो तकाजा है जिहाद व किताल और इकामत दीन की जिद्दोजहद और गलबा दीन के अपने फर्ज को अदा करने के लिए आगे आने से पहलूत ही करना, बचना, पसपाई करना, ये नुक्ता आगाज है निफाक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाकल मुनाफिकून, ए नबी जब आपके पास आते हैं मुनाफिक, कालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह, वो कहते हैं हम तो गवाह हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं, हम गवाही देते हैं। वल्लाहु यालमु इन्नका लरसूल, अल्लाह खूब जानता है कि आप उसके रसूल हैं, अल्लाह से बढ़कर कौन जानता है। वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून, लेकिन अल्लाह गवाही देता है ये मुनाफिक झूठ बोल रहे हैं, इनके दिल में नहीं है ये बात।
जबान से कह रहे, झूठ से बात शुरू हुई। देख लीजिए पहली आयत में, इत्तखदु अयमानहुम जुन्नतन, इन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना लिया है। फसद्दु अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते से रुकते हैं। क़िताल फी सबीलिल्लाह, जिहाद फी सबीलिल्लाह, इन्फाक फी सबीलिल्लाह से रुकने के लिए कस्म, खुदा की कस्म, यह मजबूरी है मेरी। इन्नहुम सा मा कानू यामलून, यकीनन बहुत बुरा काम है जो ये कर रहे हैं। ये दूसरी स्टेज हो गई। ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم, ये इसलिए कि ईमान तो ये लाए थे लेकिन फिर इन्होंने कुफर किया है। यानी ऐसा नहीं था कि ईमान लाए ही ना हो, ये उस तरह के लोग नहीं है जो धोखा देने के लिए इस्लाम में आए थे। नहीं, ذلك بأنهم آمنوا, वो ईमान लाए थे लेकिन फिर वो अपनी कम हिम्मती और जान और माल से मोहब्बत, औलाद से मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत, वो इनके पांव में बेड़ियां बनकर पड़ी और इन्हें आगे नहीं चलने दिया, तो इन्होंने पसपाई इख्तियार की और फिर अब ये कुफर तक पहुंच गए। ज़ालिका बिअन्नहुम आमनू सुम्मा कफरू फतुबे अला कुलूबिहिम फहुम ला यफ़क़हून, ये इसलिए कि ये ईमान तो लाए थे लेकिन फिर उन्होंने कुफर किया, फिर इनके दिलों पर मोहर लगा दी गई और अब तफक्कुह से, असल फहम से, असल समझ से ये आरी हो चुके। वहीजा रायता हूं तो जब का इस्लाम हो, मैं नबी जब आप उन्हें देखते हैं तो आपको उनके जिस्म बड़े अच्छे लगते हैं, बड़े तनु तोश वाले हैं। वही यकूल तस्माल कौल, जब वो बात करते हैं तो आप तवज्जो से उनकी बात सुनते हैं, इसलिए कि चौधरी लोग हैं, पैसे वाले हैं, सरमाएदार हैं, साहिब हैसियत तो वजाहत हैं। कल नहम खुशबुल मुसन्नदा, ए नबी ये तो सूखी लकड़ियों के मानिंद हैं जिन्हें सहारा देकर खड़ा कर दिया जाता है। यह सबूर अकुल्ल सहतिन अलैहिम, इतने बुजदिल हैं, अंदर से इतने खोखले हैं कि जरा से भी आवाज आती है तो समझते हैं कि हमारी जान पर बन गई। फिर कोई मतालब आया, फिर कोई तकाज आया, फिर कोई हमला हुआ, फिर कोई जंग है, फिर कोई गजवा है, फिर कोई मुहिम है, फिर कोई सरिया है हमारे लिए, फिर कोई मुसीबत आई। हुमुल अदुव, यही दुश्मन है। ये दुश्मनी जब आ गई, ये थर्ड स्टेज थी मुनाफिकत की, तीसरी स्टेज हुमुल अदुव, अब ये दुश्मन बन चुके हैं। फहज़र हुम, अब ये फिफ्थ कॉलमिस्ट आंसर है, ये अब मारे आस्तीन है, ये आपके आस्तीन के अंदर के सांप है जो डंक मारेंगे तो पता भी नहीं चलेगा। फहज़र हुम, इनसे बचिए। कातलहुमुल्लाह, अल्लाह इन्हें हलाक करे। अन्ना युफकून, ये कहां से उचक लिए गए, ईमान पर आए और गए। किस्मत की खूबी देखिए, टूटी कहां कमंद, दो चार हाथ जबकि लबे बाम रह गया। मोहम्मद के दामन से वाबस्तगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितनी बड़ी फजीलत हासिल हुई। ज़ालिका फज़लुल्लाह युतीहि मन यशा, फिर कहां से कहां लौट आए गए। वैदा क़ील लहुम तआलौ यस्तग़फिर लकुम रसूलुल्लाह, जब उसे कहा जाता आओ भाई अल्लाह के रसूल के पास आओ, अल्लाह के रसूल इस्तग़फार करेंगे तुम्हारे लिए, अल्लाह से मुआफ़ी चाहेंगे। लवो रूसहुम, वो अपने सरों को मटकाते हैं। वराए तुम यसुद्दून, तुम देखते हो कि वो रुक जाते, आते नहीं। वहुम मुस्तकबिरून, तकब्बुर करते, हम क्यों जाएं मोहम्मद के पास इस्तग़फार करने के लिए, हमने कोई जुर्म तो नहीं किया, हमारी मजबूरी है, हमारा ये है, हमारा वो है। सवाउन अलैहिम अस्तग़फरता लहुम अम लम तस्तग़फिर लहुम, ऐ नबी इनके हक में बिल्कुल बराबर है, आप चाहे इस्तग़फार करें चाहे ना करें। लन यग़फिरल्लाहु लहुम, अल्लाह इन्हें हरगिज़ नहीं बख्शेगा। यह आयत इससे भी 70 गुना ज्यादा सख्ती के साथ सूरह तौबा में आ चुकी है। इस्तग़फिर लहुम औ ला तस्तग़फिर लहुम, इन तस्तग़फिर लहुम 70 मरतन लन यग़फिरल्लाहु लहुम, अगर आप 70 मरतबा भी इस्तग़फार करेंगे तब भी अल्लाह इन्हें माफ़ नहीं फरमाएगा। इन अल्लाह ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन, अल्लाह ऐसे फासिकों को जबरदस्ती हिदायत नहीं देता। हुमुल लज़ीना यक़ूलून ला तुन्फ़िक़ू अला मन इंदा रसूलिल्लाह हत्ता यन्फ़ज़ू, यही है वो लोग जो कहते हैं कि मत खर्च करो उन लोगों पर जो रसूल के पास जमा हो गए। अब्दुल्लाह इब्न उबै का ये कौल था, ये भिकमंगे आए थे, ये भूखे नंगे आए थे मक्के से, हमने पनाह दे दी, अपने घर उनको दे दिए, अब ये हमारे खिलाफ खड़े हो गए, हमारे गरीबानों को हाथ लगाने लगे। एक मामला हो गया था महाजरीन का और अंसार का, तो उसमें ये कि बंद कर दो इनको देना, इनको सपोर्ट करना, तब भाग जाएंगे। ये देखना तो बिन बस्तियों को तुमको वीरा हो गई, ये दूध पीने वाले मजनू जो है मोहम्मद के गिर जमा है, तुमने खिला खिला के इनको मोटा किया। सब बिन कलबक या को लोग, वही बात हमारे साथ हो रही है कि अपने कुत्ते को खिला पिला के मोटा करो, किसी रोज तुम्हें को चीरे फाड़ेगा, ये कर रहे हैं हमारे साथ। लेकिन यह कि वहां पर एक नौजवान थे मौजूद, ज़ैद इब्न अरकम, उन्होंने आके हुजूर को बताया, हुजूर ने बुलाया कि तुमने ये बकवास की है। उन्होंने कतल नहीं हुजूर, कसम खा गया नहीं, ये लड़का खामखा पता नहीं क्या ये बात कर रहा है, शरारत पैदा कर रहा है। फिर ये आयत उतर गई तो अल्लाह ने कहा, अल्लाह के रसूल ने कहा कि लड़के ने सही सुना था, लड़के की तस्वीर अल्लाह ने कर दी।
ये लोग हैं जो कहते हैं मत खर्च करो अल्लाह के साथ, अल्लाह के रसूल के साथ जो लोग हैं उन पर, यहां तक कि वो मुंतशिर हो जाए। वलिल्लाहि खज़ाइनु समावाति वल अर्ज़, हालांकि आसमानों और जमीन के तमाम खजाने तो अल्लाह के हैं, वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यफ़क़हून, लेकिन इन मुनाफिकों को असल फहम हासिल नहीं है। यकूलून लई रजाना इल मदीनत लई युखरिजन अल-अज़्ज़ मिनहा अल-अज़ल, ये भी उसने कहा था अब के हम मदीने पहुंच जाएंगे तो जो इज्जत वाले जलीलों को निकाल कर बाहर कर देंगे, यानी इज्जत वाले तो हम हैं, वी आर द सन्स ऑफ द सॉइल, हम पुराने मदीने वाले, ये तो आए हमने इनको पना दी तो हमने यहां पर जो है हमारे टुकड़ों के ऊपर पले हैं, तो ये तो जलील है। लई युखरिजन अल-अज़्ज़ मिनहा अल-अज़ल, जो इज्जत वाले हैं वो जलीलों को निकाल बाहर करेंगे। वलिल्लाहि अल-इज्जत वलिरसूल ही वलिल्मुमिनीन वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यअलमून, लेकिन इज्जत तो है अल्लाह की और उसके रसूल की और अहले ईमान की, लेकिन इन मुनाफिकों को इल्म हासिल नहीं। अब ये गोया के जो डिजीज है ये निफाक, उसकी स्टेजेस, उसकी एटियोलॉजी शुरू क्यों होती है, स्टेजेस क्या है, प्रोग्नोसिस क्या है, क्या अंजाम बद तक ये पहुंचाता है, अलामात क्या हैं, सिम्टम्स क्या हैं, लेकिन ट्रीटमेंट अब सामने आ रहा है तीन आयात में। एक है प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट कि इस निफाक की छूट ना लगने पाए, वो क्या है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, अहले ईमान तुम्हें तुम्हारे औलाद और तुम्हारे अम्वाल अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना करने पाए। यह इन्हिमाक इतना हो गया कि अल्लाह भूल गया, यहीं से निफाक शुरू हो जाएगा, छूट लग जाएगी, फिर रेजिस्टेंस खत्म हो गई, अब इंफेक्शन जो है इस निफाक की बहुत जल्दी से हो जाएगी। जिक्र इलाही है जो शैतान को दूर रखता है, और जिक्र के मानी है इस्तेहज़ारुल्लाह फिल क़ल्ब, अल्लाह दिल में मौजूद रहे। बाकी तो तरीके जिक्र के हैं जो भी हम जिक्र करते हैं जबान से, और सबसे बड़ा जिक्र का जरिया कुरान है, फिर सलात है, नमाज है। ए अहले ईमान, तुम्हें गाफिल न करने पाए तुम्हारे अम्वाल और तुम्हारी औलादें अल्लाह की याद से। वमन यफ़अल ज़ालिक फ़ौलाएक हुमुल ख़ासिरून, जो कुछ ये करेगा गाफिल हो जाएगा, मुनहमिक हो जाएगा इन्हीं में, गोया कि वही होगा। फलाकिन्नकुम फ़तन्तुम अन्फुसकुम, तुमने अपने आप को अपने हाथों फितने में डाला, फिर ये लोग खसारे में होंगे। इन्फेक्शन हो ही गई हो तो क्या किया जाए, वो है निफाक का इलाज इन्फाक, अलिफ लगा दीजिए पहले, खर्च करो खर्च करो खर्च करो, इसलिए कि निफाक का सबब क्या, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, लिहाजा इस माल को निकालो, खर्च खर्च कर निकालो। ये सूरह हदीद में हम पढ़ चुके हैं, इन्नल मुसद्दिकीन वल मुसद्दिकात वअक्रदुल्लाह कर्ज़न हसनन युदाफ़ु लहुम वलहुम अजरुन करीम, फिर जो लोग ईमान लाए अपने दिल को इस मैल से कदूरत से पाक करने के बाद, उलाएकहुम सिद्दीकून वश्शुहदाउ इंदा रब्बिहिम, उनके लिए अब दर्जे बुलंद खुले हुए सिद्दीकियत के भी, शहादत के भी। वानफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, खर्च करो उसमें से जो हमने तुम्हें दिया है, मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुमुल मौत, इससे पहले पहले कि तुम में से किसी की मौत जो है तुम्हारे सराहने आ खड़ी हो। फ़यकूल रब्बि लौला अख़्खरतनी इला अजलिन क़रीब, फिर वो कहे कि परवरदिगार क्यों ना तू जरा थोड़ा सा मुअख़्खर कर दे इस मौत के वक्त को, थोड़ी सी देर की मोहलत दे दे। फ़सद्दक़ा, सब कुछ तेरी राह में सदका कर दूंगा, दे दूंगा, वाकुम मिन सालिहीन, और बिल्कुल नेक बन जाऊंगा। वलई युअख्खिर अल्लाहु नफ्सन इज़ा जा अजलुहा, जान लो जब किसी भी जान का वो वक्त मुअय्यन आ जाएगा तो वो मुअख्खर नहीं किया जाएगा। वल्लाहु खबीरुन बिमा तअमलून, और जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उससे बाखबर है। अच्छा, ईमान की नफी तो हो गई निफाक कुफर के मुकाबले में, कुफर है जाहिरा खुल्लम खुल्ला, यह है अंदर का। अब असली ईमान के लिए ये 18 आयात पर मुश्तमिल सूरह तगाबुन, जो मक्की सूरतों का जो समझिए कि खुलासा है, इत्र है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, तस्बीह करती है अल्लाह की हर वो चीज़ जो आसमानों में और जो कि जमीन में है। लहुल मुल्क, बादशाही उसी की है, ये मरकजी नुकता है इन सूरतों का। लहु मुल्क समावाति व अर्ध, दो दफा आया सूरह हदीद में। वलहुल हम्द, कुल हम्द भी उसी का है। वहू आला कुल शैइन कदीर, वह हर चीज पर कादिर है। सूरह हदीद में 29 आयतें थीं, ये 18 है। वहां 6 आयतें थीं ज़ातु सिफ़ाते बारी ताला पर, यहां 4 है। इसका बहुत गहरा जो है रब्त है सूरह हदीद के साथ। आखिरी मुसब्बिहात में से ये है, आगे दोनों सूरतें जो है वो बगैर मुसब्बिहात के, गैर मुसब्बिहात। हुवल्लज़ी खलक़कुम, उसने तुम्हें पैदा किया। फ़मिनकुम काफिरुन वमिनकुम मोमिन, सबको पैदा उसने किया, कोई तुम में से काफिर हो जाता कोई मोमिन हो जाता है। वल्लाहु बिमा तअमलूना बसीर, जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उसे देख रहा है। यानी काफिर को उसका जो है अंजाम तक पहुंचाना और मोमिन को उनका अजर देना, ये अल्लाह के जिम्मे है।
خلق السماوات والارض بالحق, اس نے آسمان اور زمین حق کے ساتھ پیدا کیے, وہ صورکم, تمہاری نقشہ کشی کی, فاحسن صورکم, کتنی عمدہ نقشہ کشی کی, وإلیہ المصیر, اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. یعلم ما فی السماوات والارض, وہ جانتا ہے جو کچھ کہ آسمان اور زمین میں, وہ یعلم ما تسرون وما تعلنون, سیکنڈ ڈائمنشن آف ڈیوائن نالج, اور وہ جانتا ہے جو کچھ کہ تم چھپاتے ہو, جو کچھ کہ تم ظاہر کرتے ہو. واللہ علیم بذات الصدور, دس از دی تھرڈ ڈائمنشن آف ڈیوائن نالج, اور اللہ تو سینوں کے اندر جو کچھ ہے اس سے بھی واقف ہے. سینوں کے اندر جو کچھ ہے اس سے ہم بھی واقف نہیں ہوتے, سب کانشیس مائنڈ سے ہم کب واقف ہوتے ہیں. ہم جان بوجھ کر جو چیز چھپا رہے ہیں وہ تو ہمارے علم میں ہے, وہ تو سیکنڈ ڈائمنشن میں آ گیا. یا علم ما تسرون و ما تعلنون, جو تم چھپاتے ہو اور جو ظاہر کرتے ہو اللہ جانتا ہے. اور بہت سی وہ چیزیں جو ہم خود نہیں جانتے, ہمارے سب کانشیس مائنڈ میں جو طوفان اٹھ رہے ہیں وہ اللہ ان کو بھی جانتا ہے جبکہ ہم ان سے واقف ہی نہیں ہیں. چار آیتیں ہوں گی ذات و صفات باری تعالیٰ پر, اب دو آیتیں ہیں رسالت پر. اولم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل, کیا تمہارے پاس نہیں آ چکی ہیں خبریں ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے؟ قوم نوح, قوم ہود, قوم صالح, وہ سب ذہن میں رکھیے چونکہ وہ سب مکی قرآن میں ہے نا, یہ تو مدنی سورت ہے. فذاقوا وبال امرهم, تو انہوں نے اپنے کیے کا مزہ چکھ لیا, ہلاک ہو گئی قومیں. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے ابھی دردناک عذاب جو ہے جہنم کا وہ تو ابھی منتظر ہے. ذالک بانہ, یہ اس لیے ہوا ان کا حشر اور انجام, کانت تاتیہم رسلہم بالبینات, ان کے پاس ان کے رسول آتے رہے واضح نشانیاں اور معجزے لے کر. فقالوا بشر یهدوننا, تو انہوں نے کہا کیا انسان ہمیں ہدایت دیں گے؟ یہ تو ہم جیسے انسان ہیں, دو ہاتھ ہمارے دو ان کے, دو پاؤں ہمارے دو ان کے, نہ ان کے کوئی پر ہیں نہ یہ آسمان سے اڑتے ہوئے آئے ہیں. اب بشر یهدوننا, فکفروا, بس انہوں نے اس پر کفر کیا. وتولوا, اور پیٹ موڑ لی. واستغنى اللہ, اللہ نے بھی شان استغنا کا اظہار کیا. واللہ غنی حمید, تم ادھر دفع ہو جاؤ, ہم بھی اپنی توجہ اور عنایت تم سے ہٹا لیتے ہیں, اللہ تو ہے ہی غنی اور حمید. ایک آیت میں اب آ رہا ہے آخرت کا تذکرہ, لیکن کس شان سے آ رہا ہے. زعم الذین کفروا لن یبعثوا, ان کافروں کو یہ زوم ہو گیا ہے, یہ مغالطہ ہو گیا ہے, غلط خیال ہو گیا ہے لاحق کہ یہ اٹھائے نہیں جائیں گے, باسے بعد الموت نہیں ہوگا, کوئی نہیں اٹھنا ہے. قل, کہہ دیجئے بلا کیوں نہیں, وربی, اور مجھے میرے رب کی قسم ہے, لتم سننا, تم لازمن اٹھائے جاؤ گے. ثم لتنبؤن بما عملتم, پھر تمہیں جتلا دیا جائے گا جو کچھ کہ تم نے کیا تھا. وذلک علی اللہ یسیر, اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے. تمہیں مشکل لگتا ہوگا لیکن سوچ لو جس نے تمہیں گندی پانی کی بوند سے یہاں تک پہنچایا ہے اس کے لیے کوئی مشکل نہیں, جس نے یہ پوری کائنات بنائی ہے اس کے لیے قطر مشکل نہیں. اب آئی ہے ایمان کی دعوت, یہ تو ایمان کا نیریٹو ہے, یہ آرٹیکلز آف ایمان, آرٹیکلز آف فیتھ ایک نیریٹو میں, ایک بیان کے اندر آ گئے. اب دعوت ہے, فآمنوا باللہ ورسولہ, پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. والنور الذی انزلنا, اور اس نور پر جو ہم نے نازل کیا یہ قرآن حکیم. واللہ بما تعملون خبیر, جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن, وہ دن کے جس دن وہ تمہیں جمع کرے گا, جمع کرنے کے دن, وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن. جو اس روز کامیاب ہوا وہ کامیاب ہے, جو اس روز جیتا وہ جیتا, جو اس روز ہارا وہ ہارا. دنیا کی ہار جیت کیا ہے, جیسے فلموں میں ہو گیا, جنگ لڑی گئی, کوئی جیت گیا کوئی ہار گیا, نہ کوئی جیتنے والا جیتا نہ ہارنے والا ہارا, یہ تو ہار اور جیت ہے ہی نہیں, کھیل ہے. ومل حیات دنیا اللہ متاع الغرور, ومل حیات دنیا اللہ لہو و لعب, اصل ہار جیت تو ہوگی اس دن, کون ہارا کون جیتا, کون کامیاب کون ناکام. اور وہ کیا ہے جیت, کیا ہوگی, وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا, جو ایمان رکھتا ہوگا اللہ پر اور نیک عمل کیے ہوں گے. یُکَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ, اللہ اسے دور کر دے گا اس کی برائیوں کو. وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, اور داخل کرے گا انہیں ایسے باغات میں جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی. خالدین فیہا ابدا, اور رہیں گے وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ. ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے. اور ناکامی کیا ہے, والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, وہ لوگ کہ جنہوں نے تکذیب کی ہوگی اور کفر کیا ہوگا ہماری آیات کا, اولئک اصحاب النار, وہ آگ والے ہوں گے. خالدین فیہا, رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ. وبئس المصیر, اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. ان دس آیات میں سے اب سنو, تجزیہ کر لیجئے, سات آیات میں ایمان کے تین حقائق, توحید, رسالت اور معاد, ایک افرمیٹیو نیریٹو ہے یہ, اور تین آیات میں پھر دعوت ہے مانو. یہ چیزیں تو حق ہے, مانو نہ مانو تب بھی حق ہے, تمہاری خیریت اس میں کہ مانو تسلیم کرو.
अब जो आठ आयात पर मुश्तमिल दूसरा रुकू है, इसमें से पहली पांच आयात में ईमान के समरात, ईमान के नताइज, ईमान एक ऐसा फलदार दरख्त है, पौधा है, फूल भी लगते हैं, फल भी लगते हैं, और ये ऐसे फल और फूल हैं कि जो जाहिर में भी लगते हैं, बातिन में भी लगते हैं। वो कौन से फल हैं, कौन से फूल हैं जो ईमान के पौधे पर आते हैं, ये गोया के पांच आयात में उनको समोया गया। पहला, मा असाब मिन मुसीबत इल्ला बिइज़्निल्लाह वमन युमिन बिल्लाह यहदि क़ल्बह वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। नहीं पड़ती कोई पढ़ने वाली मगर अल्लाह के हुक्म से, कोई तकलीफ, कोई मुसीबत, कोई आपके लिए नागवार कैफियत नहीं आ सकती बगैर इज़्ने रब के। और जो अल्लाह पर ईमान रखता है, अल्लाह उसके दिल को हिदायत दे देता है तस्लीम और रजा की, जो मेरे रब की तरफ से है तो ठीक है, कोई शिकायत नहीं, कोई शिकवा नहीं, राजी बरदाए रब, अल्लाह की रजा पर राजी रहे। मेरे रब को अगर यही मंजूर है तो सरे तस्लीम खम है जो मिजाज यार में आए, न शबद नसीब दुश्मन के शबद हला के तेगर, सरे दोस्तान सलामत के तू खंजर आजमाए। ये पहला है, राजी बरदाए रब, रजाए रब पे राजी रहे, ये हरफ आरजू कैसा, खुदा खालिक, खुदा मालिक, खुदा का हुक्म तू कैसा, हु आर यू। दूसरा, वातीउल्लाह वातीउर्रसूल। अब ये जो है ये अंदर का फूल है, अंदर तस्लीम और रजा की कैफियत, बाहर नजर नहीं आएगा। बाहर का फूल, इताअत करो अल्लाह की और इताअत करो उसके रसूल की, जो हुक्म दिया सरे तस्लीम खब करो, मानो, इताअत करो, अमल करो। फइन तवल्लैतु फइन्नमा अला रसूलिना अल-बलागुल मुबीन, फिर अगर तुम रुख मोड़ लोगे, पीठ दिखाओगे, तो हमारे रसूल पर सिवाय साफ साफ पहुंचा देने की और कोई जिम्मेदारी नहीं है, यू आर रिस्पॉन्सिबल। तीसरा, अल्लाह ला इलाहा इल्लाहू वअलल्लाह फलयतवक्कलिल मोमिनून, अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं, बस अल्लाह ही पर तवक्कुल करना चाहिए अहले ईमान को, तवक्कुल किसी पर न हो सिवाय अल्लाह के। मादी असबाब वसाइल, दुनियावी कोई ताकतें, कोई अफराद, कोई अशखास, कोई असहाब इक्तदार, कोई भी हो, किसी पर तवक्कुल। ये सूरह बनी इसराइल में भी हमने पढ़ा था कि तौरात का लुबे लुबाब ये था, वाते ना मूसल किताब व जालना हुदल बनी इसराइल अल्लाह तत्तखिज़ू मिन दूनी वकीला, मेरे सिवा किसी को अपना कारसाद मत समझना। तवक्कुल, ये भी अंदरूनी एक फूल है जो खिलता है इंसान की रूह के अंदर, राजी बरदाए रब और तवक्कुल अल्लाह पर। अल्लाह ला इलाहा इल्लाहू वअलल्लाह फलयतवक्कलिल मोमिनून। अब चौथी बात आ रही है और यह सबसे खतरनाक है बात, या अय्युह अल्लज़ीन आमनू इन्न मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वन लकुम फ़ासरूहुम। ए ईमान वालो, तुम्हारी बीवियों और तुम्हारी औलाद में तुम्हारे दुश्मन हैं, उनसे बचकर रहो। क्यों? उनकी मोहब्बत तुम्हारे दिल में तबअन है, फितरी तौर पर है, और यह मोहब्बत कहीं तुम्हें किसी गलत रास्ते पर ना ले जाए। इनकी फरमाइशें, इनकी ख्वाहिशात, इनको अच्छे से अच्छा खिलाना, अच्छे से अच्छा पहनाना, इनकी तालीम आला से आला हो, जायज़ ज़राए से नहीं हो रही तो नाजायज़ ज़राए से उसके लिए फराहम करना, तुम्हारा तो बेड़ा गर्क कर रहे हैं, ये तुम्हारे दुश्मन हैं। इन नमी नजवाजिकुम औलादिकुम, ये पोटेंशियल एनमिटी है, इसलिए कि जिस शय की भी मोहब्बत आपके दिल में है वह अल्लाह के मोहब्बत के मद्दे मुकाबिल आ जाएगी, अब इम्तहान में आप मुबतला हो गए, लिहाजा चौकस रहो, कहीं ऐसा ना हो कि इनकी मोहब्बत तुमसे कोई ऐसा काम करा ले जो तुम्हारी आकबत को बर्बाद कर दे। इन नमी नजवाजिकुम औलादिकुम अदू वल्लकुम फहज़रूहुम, ये तुम्हारे दुश्मन है, बचकर रहो। व इन ताफू व तस्फहू व तगफिरू, लेकिन ऐसा भी ना हो कि घर को मैदान जंग बना लो, अगर तुम माफ करते रहा करो और अगर तुम चश्म पोशी से काम लो और अगर तुम बख्श दिया करो, फ़इन्नल्लाह गफूर रहीम, तो अल्लाह भी तो गफूर रहीम है। खुद चौकस रहो, लेकिन यह कि यह नहीं कि उनको हर वक्त जो है मार धाड़ी हो रही हो और डांट डपटी हो रही हो, उससे तो यह कि बगावत पैदा होती है, उससे कोई इस्लाह नहीं होती, ये बड़े हकीमाना अंदाज में, लेकिन चौकस रहो। पांचवीं बात, इन नमा अमवालकुम औलादकुम फितना, यकीनन तुम्हारे अमवाल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है। यही सूरह हदीद में आया था, वलाकिन्नकुम फतनतुम अनफुसकुम, जब इनकी मोहब्बत एक हद से तजावुज कर जाती है इंसान में, तो गोया कि उसने अपने आप को अपने हाथों फितने में डाल दिया। ये फितना अल्लाह कसौटी पर परख रहा है तुम्हारे ईमान को और तुम्हारे खलूस को और सदाकत को,
واللہ عندہ اجر عظیم, اور یقینا اللہ ہی کے پاس ہے بہت بڑا اجر. پانچ آیتوں کے بعد اب تین آیت میں جیسے وہاں تھا سات کے بعد تین میں دعوت ایمان, یہاں پانچ کے بعد تین میں اب دعوت عمل. ایک آیت بڑی پروفاؤنڈ ہے, فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِّأَنفُسِكُمْ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. پس نمبر ایک, اللہ کا تقوی اختیار کرو جتنا بھی تمہارے حد استطاعت میں. نمبر دو, سم و طاعت کے نظم سے وابستہ ہو جاؤ. پہلی اطاعت تو اللہ کی تھی, اس کے رسول کی تھی, دوبارہ دوہرا کر جو آئی ہے وہ کیا ہے؟ وہ تو یہ کہ اگر اس کی بنیاد پر ریاست قائم ہوگی تو ریاست کا ڈسپلن ہوگا, پھر خلیفہ کی سم و طاعت ہوگی. اگر نہیں ہے تو اس کو قائم کرنے کے لیے جماعت بنانی پڑے گی, اس کی امیر کا ڈسپلن ہوگا, اس کی اطاعت ہوگی. فاسمعوا واطیعوا, سنو اور اطاعت, لسن اینڈ اوبے. اس کے بغیر تو کام ہوگا نہیں, کیسے اللہ کا دین غالب ہوگا؟ موب کے ذریعے یہ کام نہیں ہوتا, یہ ہوتا ہے آرگنائزیشن کے ذریعے سے, تنظیموں کے ذریعے سے, ڈسپلن آرگنائزیشن کے ذریعے سے. وہ انفقو خیر انفسکم, اور جو بھی ہم نے تمہیں دیا اسے لگا دو اور کھپا دو اور خرچ کرو, مال جان لگا دو. ومن یوق شح نفسہ, جو اپنے جی کے لالچ اور بخل سے بچا لیا گیا, فاولئک هم المفلحون, تو وہی ہوں گے فلاح پانے والے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم. ان تقرض اللہ قرض الحسن, اگر تم اللہ کو قرض حسنا دو گے, یضاعف لکم, وہ تو تمہارے لیے دگنا چوگنا کرے گا اس کو, ویغفر لکم, بونس میں تمہارے مغفرت بھی ملے گی, معافی ملے گی, تمہارے گناہوں کی بخشش ہوگی. واللہ شکور حلیم, اللہ تو شکور ہے, بہت قدردانی فرماتا ہے, قدر افزائی فرماتا ہے, حلیم ہے. تم سے مانگ رہا ہے کہ مجھے دو اور نہیں دیتے تو فوراً سزا نہیں دے رہا, تمہاری رسی دراز کر رہا ہے, پھر بھی اپنا دسترخوان تمہارے لیے بچھایا ہوا, کھاؤ پیو, کلو وشربو, ولا تصرفو. حلیم ہے, عالم الغیب والشہادہ, وہ کھلے اور چھپے اور حاضر اور غائب سب کا جاننے والا ہے. العزیز زبردست ہے, الحکیم کمال حکمت والا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.